Bazaar with Arnob Goswami. Is the government again looking nervous of Anna Hazare? Salman Khurshid is my next guest on News Hour Live tonight. Salman Khurshid, Anna Hazare says that, you know, he is going to campaign against the Congress party in the Haryana elections. He's setting times. He's telling you, he's reminding you not to forget your promise about the Lokpal bill, not to buy time, not to tweak it any further. How are you viewing this? Why is your party looking defensive in its response today? Am I looking defensive? I'm not looking defensive at all. We have an outstanding Lokpal bill. I think a Lokpal bill that is staggeringly far-fetched, far-sighted, and it's going to be remarkably effective. But it is now, very clearly, now it is our bill. It's our bill that will be done. The standing committee is taking inputs from all and sundry. Very important people have given their inputs. I'm sure others will continue to give their inputs. And as soon as possible, we are targeting, obviously, the winter session. As soon as possible, we're going to bring the bill to Parliament. Why are you seeing his? Are you seeing his statement as political? You know, your party leader Rashid Alvi says the BJP, the RSS, and the Shiv Sena are already opposing the Congress. It will not affect much if Anna does so. Anna's statement is a political one. Is Rashid Alvi or the Congress party reading this politically more than Anna Hazare? See, you've got a version from the party spokesperson. I can't add to that version. As a minister, I have given you what my understanding is of the government. And the government view is our job is to give a top class, absolutely top class, effective Lokpal bill. No, but what about the sense of the House? What about the sense of the House on all the issues, you know, during that debate that was brought up? You won't be able to fault me. You won't be able to fault us on the sense of the House, the very specific issues that were raised in the sense of the House, mentioned specifically by Mr. Anna Hazare, are included in the bill. Absolutely, no problem. You won't be able to fault us on that. No, but you know, as an individual, anyone has a right to back or oppose any political party. Today, whenever I said that, they don't have. You haven't, but there are leaders after leaders of the Congress party today. Multiple leaders of the Congress party today who have indicated that Anna Hazare's statement is political. Your party spokesperson, Dr. Singhvi, said that if somebody wants to get into politics, they should get into politics. They should not pretend they're out of politics. What does one mean by that? How can you disagree with what Mr. Singhvi said? Isn't it an obvious statement? Anybody wants to become a media star, they should go into the media. Somebody wants to become a political person, should go into politics. That's so obvious. But I'm telling you what the government has to do. The government has to do the job that it has been elected to do. The government has to do what you yourself said, the sense of the House has pointed in the direction in which the sense of the House is pointed. And the government has to do what many, many enlightened, thinking, serious Democrats in the country are hoping that the government will do, and then government will deliver to them. Okay. Now, one second. I have got Anna Hazare live right now, but I'm told Anna Hazare is with us. Salman Khurshid, may I ask you, because I'm told Anna Hazare is with, will you take this forward with Anna Hazare for the next 3 or 4 minutes, so there's complete clarity on both sides? Absolutely delighted. What language would you like? Would you like me to speak in Hindustani? Just in order that absolutely we communicate directly rather than have it translated that, by you? That will be absolutely fantastic. And I appreciate your staying on, Mr. Khurshid, because it's the spirit of democracy. No, and we always believe on the News Hour that we should have everyone from all sides. Anna Hazare ji, namaskar. Aap hamare program mein aare, dhanyavaad. Is program mein Salman Khurshid ji bhi hai. Abhi is waqt hamare saath. Ji. तो मैं ये चाहता हूं कि आप सलमान खुर्शीद जी को ये समझाए कि आप क्या कह रहे हैं, जो आप कह रहे हैं कि इलेक्शन में आप एक तरह से प्रकट होंगे, आप किसी को सपोर्ट करेंगे, किसी के खिलाफ होंगे। आपने ये कहा कि उत्तर प्रदेश में जहां से सलमान खुर्शीद जी हैं वहां पे भी इलेक्शन के 3 दिन पहले आप अनशन पे बैठेंगे। तो आप लोग कह रहे हैं अन्ना हजारे अभी पॉलिटिकल हो गए हैं, तो आप मैं चाहूंगा आप अपनी बात रखें और ऑल्सो सलमान खुर्शीद जी को भी कहें कि आप ये क्यों कर रहे हैं। जी अन्ना जी, मैं किसी पक्ष पार्टी को सपोर्ट नहीं करूंगा।
कौन सी पक्ष पार्टी आज ऐसे है कि इस देश का भविष्य बदलने वाली है, तो पक्ष और पार्टी की तरफ मैं नहीं देख रहा हूं। मैं ये देख रहा हूं कि हर वोटर, हर मतदाता चारित्रशील लोगों को वोटिंग करो, चाहे सत्ताधारा में बैठने दो या विरोधक में बैठने दो, लेकिन विधानसभा और लोकसभा ये लोकशाही के पवित्र मंदिर है, ये पवित्र मंदिर में पवित्र लोगों को भेजो। आज जैसे संसद में कितने लोग दागी है, क्या देश का भविष्य बनेगा, इसीलिए ये पवित्र मंदिर में पवित्र लोगों ने जाना चाहिए। पक्ष और पार्टी का मैं सोच नहीं कर रहा हूं। नहीं तो आप किसी पक्ष पार्टी को हम सपोर्ट नहीं करेंगे। ना, आपने कहा कि कांग्रेस पार्टी के खिलाफ आप कहेंगे हिसार में इलेक्शन में, आपने सुबह हाँ ये मैं सोचा है कि जन लोकपाल 42 साल में 8 बार संसद में आ गया, पास नहीं हुआ। आज भ्रष्टाचार इतना बढ़ गया है, सामान्य लोगों को जीना मुश्किल हो रहा है। भ्रष्टाचार से महंगाई बढ़ रही है, परिवार चलाना मुश्किल हो रहा है सामान्य लोगों को। आप कांग्रेस पार्टी से इतने दुखी क्यों हैं? आप कांग्रेस पार्टी से, आप सलमान खुर्शीद को बताइए कि आप कांग्रेस पार्टी से इतने गुस्सा क्यों हैं? आप मैं दुखी इसलिए है कि इन्होंने जनता ने भेजा है कानून बनाने के लिए जी। विधानसभा और लोकसभा कानून बनाने वाली सभा है। 63 साल में कितने कानून बनाए कि जो भ्रष्टाचार को ब्रेक लगेंगे? नहीं, आपको क्यों लगता है कि कांग्रेस नहीं करेगी जो वादा किया है वो नहीं करेगी? आपको ऐसा क्यों मान रहे हैं? मैं चाहता हूं आप कहें ताकि उस सरकार से, जो सरकार के सलमान खुर्शीद जी है, वो आप पर रिस्पॉन्ड कर सके, क्लैरिफाई कर सके। तो इसलिए तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं। अभी कितना दिन से हम पीछे पड़े सरकार के कि ये कायदा कानून लाओ, आश्वासन देते हैं लेकिन अभी पूरा नहीं हो रहा है। इसलिए अभी मैं इशारा दिया आखिरी ये शीतकालीन अधिवेशन में एक बिल नहीं आता तो मजबूरन फिर से मुझे आंदोलन करना पड़ेगा। सलमान खुर्शीद जी, पूरे देश में मैं घूमूंगा। सलमान खुर्शीद जी, आई वुड लाइक यू टू रिस्पॉन्ड। मैं चाहूंगा आप रिस्पॉन्ड करें अन्ना हजारे जी को। बड़े सम्मान के साथ, बड़े आदर के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि जो जिस विषय पर अन्ना जी ने अभी और इससे पहले जब आंदोलन चलाया, जिस विषय को उजागर किया, हम भी उस विषय से बड़े चिंतित हैं। ये दूसरी बात है कि हम सिविल सोसाइटी में नहीं हैं, हम सरकार में हैं और सरकार में जो रहता है उसका दायित्व बहुत होता है, लेकिन हर देशवासी का दायित्व है, अपना अपना दायित्व है, और ऐसा ही कुछ संकेत अन्ना जी कर भी रहे हैं कि अपना दायित्व को समझो और अपने दायित्व का निर्वाह करो। हम अपने दायित्व का निर्वाह करेंगे। जो इस समय सभी लोग, सभी सूझबूझ के सभी दूरदर्शी लोग इस वक्त स्टैंडिंग कमेटी के पास जा रहे हैं, अपने प्रस्ताव रख रहे हैं, परामर्श दे रहे हैं, उस पर विचार हो रहा है। अलग अलग लोगों के अलग अलग विचार हैं, सभी का समन्वय करने की आवश्यकता है और जल्द से जल्द हमारा प्रयास है कि इसको संसद में लाया जाए और जो शीतकालीन जो सत्र होगा उसमें आ जाए। और सिर्फ लोकपाल बिल ही नहीं बल्कि इसके साथ साथ 5-6 और बड़े महत्वपूर्ण बिल होंगे। पब्लिक प्रोक्योरमेंट के संदर्भ में एक बिल होगा, एक बिल जो सिटीजन्स चार्टर का है और जो आम नागरिक के जो दुविधाएं होती हैं, जो समस्याएं होती हैं, उनके समाधान की एक व्यवस्था बनाई जाए, एक वो भी बिल होगा। एक बिल विसिल ब्लोअर्स को सुरक्षा देने, सुरक्षित रखने के लिए और उनको सहयोग देने के लिए, ताकि विसिल ब्लोअर अपनी जो शिकायत है, जो अपनी कुंठा है, वो अगर किसी के सामने रखते हैं तो उनको कहीं कोई क्षति ना पहुंचे, इसके लिए एक और बिल लाया जा रहा है। ब्राइबरी, जो बाहर से बड़ी बड़ी कंपनियां आती हैं और वो अधिकारियों को रिश्वत देने का प्रयास करती हैं, उस पर अंकुश लगे, उसके लिए सजा मिल सके। इलेक्ट्रल रिफॉर्म, अन्ना जी ने इलेक्ट्रल रिफॉर्म की कई बातें की हैं। इलेक्ट्रल रिफॉर्म में हम लोगों ने 6 रीजनल कॉन्फ्रेंसेस की थी, उसमें जो गलत छवि के लोग हैं, जिनकी छवि
पर कहीं पर प्रश्न चिन्ह लगता है, क्रिमिनल छवि के लोग हैं उन पर अंकुश लग सके, उनको बाहर रख सकें, जो पैसे का जो धन बल का उपयोग होता है प्रयोग होता है उस पर अंकुश लग सके, ये सारे ही और इसके साथ साथ और बहुत सारे विषय हैं जिस पर हम कानून लाने की बात कर रहे हैं। हम बहुत तीव्र गति के साथ तैयारी कर रहे हैं, सभी की सहमति के साथ, सभी के परामर्शों के साथ हम आगे बढ़ेंगे। हमारा पूरा विश्वास है कि हम जो हमसे अपेक्षाएं जनता की हैं उन पर हम खड़े उतरेंगे। तो अन्ना जी, आज पहली बार आपने सुबह कहा और आज शाम को अभी इस वक्त सलमान खुर्शीद जी ने आपको एक विस्तृत एक तरह से रिप्लाई दिया है, क्या आप आश्वासित हुए हैं? और इसके बाद क्या आप ये जो हिसार में कांग्रेस के खिलाफ जो आपने बोला कि आप कहेंगे कांग्रेस पार्टी को वोट मत दीजिए, क्या इस पर आप फिर से विचार करने के लिए सहमत होंगे अन्ना जी? ये अभी जो सलमान खुर्शीद साहब ने जो बताया है, अगर ये शीतकालीन अधिवेशन में एक अच्छा कानून आता है तो मुझे कोई खुशी नहीं है आंदोलन करने के लिए। मैं क्यों आंदोलन करूं, मेरा क्या लाभ है उसमें? मैं तो मेरा जीवन समर्पित किया देश और समाज के लिए, तो मेरी अपेक्षा यही है कि इस देश का भ्रष्टाचार खत्म होना चाहिए, गरीब लोगों को न्याय मिलना चाहिए। सलमान खुर्शीद साहब ने जो बातें रखी, अगर इस अधिवेशन में शीतकालीन अधिवेशन में आती है तो मैं अपना आंदोलन को वापस लूँगा, कोई ज़रूरत नहीं आंदोलन करने के लिए। सरकार चलाने वाले लोग जो है, तो सलमान खुर्शीद साहब ने जो बात रखी थी कि जो सरकार में लोग हैं, राजनीति में जो लोग हैं, उन्हें अपनी जिम्मेदारी को निभाना चाहिए, बिल्कुल सही है, मैं इसी विचार का है। लेकिन मुझे दुख इस बात का हो रहा है, प्रणब मुखर्जी और पी चिदम्बरम इन्होंने जो प्रदर्शन किया, क्या देश की जनता ने वो आदर्श लेना है? क्या ये नहीं हमारे ध्यान में आता है कि हम लोग कैसे बर्ताव कर रहे हैं? पूरी जनता हमारे पीछे आ रही है देश की, वो देख रही है आप क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, कहाँ रहते हैं, कैसे चलते हैं, कैसे घूमते हैं, इसके तरफ उनका ध्यान। सलमान खुर्शीद, तो ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है? सलमान खुर्शीद, विंटर सेशन, दूसरा विंटर सेशन के डेडलाइन पे, इज इट पॉसिबल? सलमान खुर्शीद, आर यू ऑप्टिमिस्टिक ऑफ अ विंटर सेशन डेडलाइन? मैं फिर अन्ना हजारे जी अगर कुंठित हैं, अगर उन्हें कहीं किसी बात से कष्ट है, तो मैं ये इस बात को स्पष्ट करूं कि प्रधानमंत्री महोदय ने कितने आदर और कितने सम्मान और कितने प्रेम के साथ व्यवहार किया है, पत्रावली की है और चिंता अपनी व्यक्त की है। मैं प्रणबदा के संदर्भ में और चिदम्बरम जी के संदर्भ में कहूं कि दूर से आपको कैसा भी लगे कि उनके मन में कोई कठोरता है, लेकिन आप उनके पास आएंगे, आमने सामने जब बात होगी, फिर से बात होगी, मुझे पूरा विश्वास है कि आपका मन उनके बारे में भी अगर कहीं से भी किसी कारणवश अगर थोड़ा सा भी कुंठित है तो उसको आप समाप्त कर पाएंगे। और वो भी प्रणब दा तो एक जीवन भर की उनकी एक शैली रही है और उनका इस देश को योगदान रहा है। चिदम्बरम जी एक बहुत उज्जवल हमारे नेता रहे, लेकिन कहीं पर अगर हमारे और आपके बीच में दूरी रही है, और दूरी कभी कभी होती है, लोकतंत्र में कभी कभी दूरी होती है, तो उसके समाधान भी निकलते हैं, उसके रास्ते भी निकलते हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि हम वही चाहते हैं जिसका आपने अभी उल्लेख किया है, बार बार लोग किया है, अब वो हम करके दिखाएंगे। अंततः तो हमें जनता के दरबार में खड़े होकर बताना होगा कि हमने क्या किया है। हम करना चाहते हैं, यकीनन करना चाहते हैं, अगर देर हुई तो उसके लिए हम जानते हैं कि उसके कारण क्या थे, लेकिन कभी कभी हर आइडिया का, हर विचार का एक समय होता है, और कहा जाता है कि जिस विचार का समय आ जाता है उस विचार को फिर एक फौज भी नहीं रोक सकती है। तो इसलिए हम ये मानते हैं कि अगर ये हमारे हाथों से ही, हमारे हाथों से इस विचार का श्री गणेश हो जाए और ये काम पूरा हो जाए, हम देश के लिए ये कर दें, तो हम अपने को सौभाग्यशाली मानेंगे। और हम सिर्फ इतने ही आपसे अपेक्षा करेंगे कि आप अन्ना जी अपना आंदोलन वापस लें, बल्कि हम आपसे आशीर्वाद की अपेक्षा करेंगे। हम आपसे आशीर्वाद और आपसे वो अपेक्षा करेंगे कि आप हमको हिम्मत दें कि इससे बड़ी बड़ी लड़ाइयां जो हैं हम देश की लड़कर दिखा सकें। बिल्कुल, तो हमारी अपेक्षा वही है कि जो आपने जो बातें रखी है,
अन्ना हजारे को व्यक्ति क्या लेन देन है, क्या किसी से मांगना है, क्या लेना है? देश के बारे में जो आपने बात रखी है, समाज के बारे में, देश के बारे में, वही काम हमें करना है सब मिलकर, ये तो हम चाहते हैं। तो इसलिए अभी ज़्यादा समय ना जाए, शीतकालीन अधिवेशन में जल्दी से जल्दी एक अच्छा कानून लाए तो ये आंदोलन करने की कोई जरूरत नहीं। जी, अन्ना हजारे जी, हमारे आंदोलन से अगर जी कहिए कहिए, हमारे आंदोलन से अगर कोई पक्ष और पार्टी लाभ उठाने की कोशिश करती है, ये तो कई बार हुआ है, वो उठाएंगे, लेकिन हमारा कहना यह है कि आप लोग ऐसे पक्ष और पार्टी को लाभ उठाने का मौका क्यों देते हैं, ये हमारा कहना है। I can only say this, Salman Khurshid, that you have brought a smile to Anna Hazare's face, and I don't know what to read into that, but it's very interesting. मैं आपसे जी now मैं, you मैं see इतना कह दूं, मैं ये continue नहीं, मैं इतना कह दूं कि अन्ना जी जब मुस्कुराते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं, और इसलिए हम यही चाहेंगे कि वो मुस्कुराते ही रहें, और अगर इसके लिए हमें दो रात तीन रात और ज्यादा जाग कर काम करना होगा, हम वो भी करेंगे। दिस इज इनक्रेडिबल, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है ये क्या हो रहा है टेलीविजन पर आज, ऐसा कंप्लीटली इनक्रेडिबल। बोथ साइड्स आर ब्रिंगिंग स्माइल्स टू ईच अदर्स फेस। मैं तो ये चाहूंगा कि ये जो हंसी आपके दोनों के चेहरे पे है, जो मुस्कुराहट है, वो रहे, वो इंटर सेशन तक रहे, एंड इट डज नॉट टर्न इनटू अ फ्राउन। सलमान खुर्शीद एंड अन्ना हजारे फॉर दिस इनक्रेडिबल मोमेंट एंड अ वंडरफुल चैट टुनाइट, थैंक यू वेरी वेरी मच। थैंक यू जी, बहुत बहुत धन्यवाद।